हेलो T4Ts। तो कैसे हो आप सब दोस्तों। आप सभी को पता है कि अगर आप मी A1 यूज़र हो या फिर किसी भी स्टॉक एंड्रॉयड में आप स्क्रीनशॉट को लेते हो तो आपको जो है एक साउंड आता है और आप मी A1 में बेसिकली इसको बंद नहीं कर पाते। तो इस वीडियो में वही बताऊंगा कि जो स्क्रीनशॉट पे साउंड आता है वो कैसे बंद करना है आपको। फटाफट इस वीडियो को कंक्लूड करूंगा, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आइए आज के इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों मी A1 में एक प्रॉब्लम बहुत से लोग काफ़ी दिनों से फेस कर रहे थे कि यहाँ पर जब हम स्क्रीनशॉट इस तरीके से लेते हैं तो स्क्रीनशॉट में जो है बहुत ही बेकार सा साउंड आता है और वो साउंड जो है काफ़ी देर तक रहता है। कई बार हम गेमिंग वगैरह कर रहे होते हैं तो वो जो साउंड है वो यहाँ पर पूरी की पूरी ऑडियो को डिस्ट्रैक्ट कर देता है और कई बार गेम जो है ग्लिच्ड भी हो जाता है। तो ये चीज़ें जो है बहुत सी होती हैं लोगों के साथ में। इस स्क्रीनशॉट साउंड को बंद करने का ऑप्शन ओरियो अपडेट तक नहीं था, लेकिन पाई अपडेट में Xiaomi ने ऑप्शन दे दिया था। मेरे को ये पता था काफ़ी दिनों से, लेकिन मैं आप लोगों को नहीं बता रहा था क्योंकि मैंने सोचा कि सबको पता होगा। लेकिन जब मैंने अभी का वीडियो डाला तो बहुत सारे कमेंट्स ऐसे आने लग गए थे जिसमें लोग बोल रहे थे कि भैया स्क्रीनशॉट साउंड का कुछ करो, ये बहुत ही एनोइंग है। तो मैं यहाँ पर ले चलता हूँ आपको सेटिंग्स में जाने के बाद हम सीधे चलेंगे अपने ऐप्स में। ऐप्स एंड नोटिफिकेशन आप ऊपर देख रहे होंगे इस तरीके से, तो इसमें चलेंगे। ऐप्स एंड नोटिफिकेशन में जाने के बाद आपको नीचे दिखेगा सी ऑल ऐप्स। तो मेरे 139 है इसलिए आप बोल रहा है सी ऑल 139 ऐप्स। तो आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सारे ऐप यहाँ पर आ जाएंगे। एक सेकंड, अभी भी सारे ऐप यहाँ पर नहीं आए हैं। आपको ऊपर 3 डॉट जो आइकन दिख रहा है इस वाले को क्लिक करना है, यानी कि शो सिस्टम का आपको अब सेलेक्ट करना है। यानी इसमें क्या होगा कि आपके सिस्टम ऐप्स जो होंगे वो भी आ जाएंगे। देखो काफ़ी सारे नए ऐप शो होने लगे, एंड्रॉयड स्टार ऐप वगैरह वगैरह की चीज़ें। तो इसमें हमको नीचे ढूंढना है सिस्टम UI। तो बहुत नीचे हमको जाना पड़ेगा, SY करके है, तो S के भी एकदम लास्ट में आएगा। कहाँ गया तो सिस्टम UI हमको ढूंढना है। सॉरी, ये रहा सिस्टम UI। आप देख सकते हो दोस्तों, ये सेंटर में मैं ले आ देता हूँ। तो ये जो है सिस्टम UI है, 5.99 MB का ऐप है मेरे में। आपको इस ऐप को ओपन करना है। अब ऐप में आपको काफ़ी सारी नोटिफिकेशन, बेसिकली जो स्क्रीनशॉट का साउंड होता है वो नोटिफिकेशन का साउंड ही होता है। यानी कि स्क्रीनशॉट का अगर नोटिफिकेशन आएगा तो साउंड आएगा, नहीं तो नहीं आएगा। तो यहाँ पर आप देखोगे जैसे ही क्लिक करोगे नोटिफिकेशन पर, नीचे स्क्रीनशॉट का आपको ऑप्शन मिलता है। आपको इसको इनेबल या डिसेबल कर देना। अगर ये टिक है तो आपको साउंड आएगा और आपको नोटिफिकेशन भी आएगा स्क्रीनशॉट का। लेकिन अगर ये टिक नहीं है तो ना तो साउंड आएगा ना तो नोटिफिकेशन आएगा। जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ, अभी टिक नहीं है। अभी मैं स्क्रीनशॉट लेता हूँ, सिंपली स्क्रीनशॉट ले लिया, ना नोटिफिकेशन आया ऊपर ना तो साउंड आया। लेकिन मैं इसको क्लिक कर देता हूँ। अब देखना, अब देखिए ऊपर नोटिफिकेशन आया और साउंड भी आया था, बहुत स्लो साउंड आया था थोड़ी देर के लिए, तो वो उतना ग्लिच्ड नहीं था। तो इसको अगर आप ऑफ कर लेते हो तो आपका जो है साउंड नोटिफिकेशन का बंद हो जाएगा स्क्रीनशॉट लेते वक्त, और आप सीमलेसली जो है स्क्रीनशॉट ले पाएंगे और कोई इस तरीके की प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी। तो ये वीडियो आपको बताना बहुत ही ज़रूरी समझा, तो मैंने इस पर वीडियो बनाया। उम्मीद करता हूँ कि आपको पसंद आया। अगर पसंद आया दोस्तों तो लेटेस्ट वीडियो को चेकआउट करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आपके सपोर्ट से यहाँ पर जो है नंबर्स बढ़ रहे हैं। और मुझे उम्मीद है कि आप बेल आइकन को दबा करके इसी तरह रखेंगे, जिससे कि आपको फ्यूचर में भी अपडेट्स मिलते रहेंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट इंटरेस्टिंग के साथ। तब तक आप खुश रहें, सलामत रहते, मुस्कुराते ये वीडियो पर इसी तरह बने रहे। थैंक्स फॉर वॉचिंग। We'll be right back.